अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज जनाब जो है एक्सोमी का मॉडल है पोको C75। एक्सोमी का मॉडल है पोको C75। इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इसका जो है ऑलरेडी मैंने रिव्यू किया हुआ पिछली वीडियो के अंदर, आप रिव्यू जाके पिछली वीडियो में देख सकते हैं। अभी अनबॉक्स करके आपको ओनली फोन दिखाते हैं। और ये 8 GB रैम और 256 GB मेमोरी के साथ है। 8 GB रैम और 256 मेमोरी के साथ है। इसका रिव्यू ऑलरेडी हुआ हुआ है, तो मैंने कहा क्यों ना अनबॉक्स करें, और आज अनबॉक्स करके आपको फोन चेक कराएं। बहुत ही कम प्राइस में है, एंड में इसकी प्राइस भी आपको बताता जाऊंगा। और बहुत ही जबरदस्त फोन है। अभी ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं। चलो जी, अभी ओपन हो रहा है और आपको दिखाते हैं। बहुत ही मजे की चीज है ये, और बहुत ही कम प्राइस में 8 GB रैम और 256 GB मेमोरी के साथ। क्या कमाल की चीज है, आपको मजा ही आ जाएगा। अभी ये चेक करें, बहुत ही जबरदस्त किस्म का इसका डिस्प्ले है। अभी ये ओपन करते हैं, आपको वो भी दिखाते हैं। अब इसकी बैक फ्रंट शीट उतारते हैं पहले आपको, उसके बाद दिखाते हैं आगे। उसको साथ साथ ऑन भी करते हैं, ऑन करके इसका डिस्प्ले भी आपको चेक कराएंगे। अभी जो है ये इसकी ऑन होने लगा। अभी चेक करें जी, करीब आए जी। ये चेक करें, ये इसकी साइड लुक है। ये देखें, इसके अलावा इसका जो है ये बैक कैमरे हैं। डुअल कैमरा बैक इसका, और एक LED फ्लैश दिया गया साथ, बहुत ही प्यारी लुक में। और बड़े जबरदस्त ग्लास लगा हुआ है बैक साइड पे। और ये साइड फिंगरप्रिंट के साथ है फोन। ये चेक करें, इसकी नीचे इसकी दी गई है Type-C जैक दिया गया है, और स्पीकर भी नीचे दिया गया है। और ये डुअल सिम के साथ है, और हैंड फ्री का जैक जो है ऊपर मिलेगा आपको। ये साइड से चेक करें, मजेदार चीज है, बहुत ही जबरदस्त है। अभी ये फोन ऑन होता है, ऑन करके भी आपको दिखा देते हैं। अभी इसके बॉक्स के अंदर क्या है वो भी बताते हैं आपको, और दिखाते हैं साथ साथ। इसके बॉक्स में आपको मिलेगा, इसका वारंटी कार्ड है, एक निडल पड़ी हुई है इसकी। ये है जनाब इसकी केबल Type-C, बहुत ही जबरदस्त किस्म की। और ये साथ इसका दिया गया 33 वाट का फास्ट रेंज अडॉप्टर। MI का 33 वाट फास्ट रेंज अडॉप्टर है इसका, बहुत ही जबरदस्त क्वालिटी में। ये दो ही चीजें दी गई हैं। इसका जो कवर है ये साथ इन्होंने नहीं दिया, क्योंकि प्राइस इसकी का बहुत ही ज्यादा कम है। और जिस हिसाब से प्राइस है उस हिसाब से सेट जो है बहुत ही जबरदस्त है। 8 GB रैम में आपको पहले बता चुका हूँ, 256 GB मेमोरी। और प्राइस भी मैं आपको बताता जाऊँ, इसकी प्राइस है टोटली 31,000, 31,000 रुपए में 8,256 फोन आपको मिलेगा। पहले इसकी प्राइस काफी ज्यादा अब थी, 38,000 से भी अब जा रही थी। अभी इन्होंने जो है सारी कंपनियों ने रेट नीचे गिराए हैं, और इन्होंने भी रेट नीचे गिराए हैं, और इसकी वजह से जो है प्राइस काफी डाउन हो गई है इसकी। और ये इस प्राइस में आपको बहुत ही अच्छी चीज मिल रही है। अभी फोन ऑन होता है तो मैं आपको वो भी चेक करवा देता हूँ। अभी फोन को मैं ऑन कर रहा हूँ, इसका डिस्प्ले आपको दिखाता हूँ। बस आखिरी मराहल में ऑन होने वाला है, मैं आपको दिखा देता हूँ। कैमरे की लुक देखें दूर से भी आपको काफी मजा करेगी, बहुत ही जबरदस्त बनी हुई है। साइज भी काफी ज्यादा अच्छा है फोन का। और रैम रोम तो मैंने आपको बता दिया काफी ऑलरेडी कि काफी अच्छी है। अभी फाइनली जो है फोन ऑन होने वाला है, और आपको दिखाते हैं। ये चेक करें जी, बिल्कुल एंड पे है इस टाइम। मैंने कहा ऑन करके भी आपको दिखा दें। पहले वाला जो है रिव्यू आप इसमें जाके देख सकते हैं, क्योंकि मैंने किया हुआ है। रैम रोम कैमरा मेमोरी हर एक चीज पहले पिछली वीडियो में बताई, उसमें अनबॉक्सिंग नहीं की थी। इसमें मैंने अनबॉक्सिंग की है, सिर्फ अनबॉक्सिंग की वीडियो है बेसिकली। चलें जनाब, फाइनली जो है फोन ऑन हो चुका है। ये चेक करें इसका डिस्प्ले, बहुत ही जबरदस्त डिस्प्ले है इसका। ये चेक करें, स्मूथ टच आउट क्लास किस्म का, जबरदस्त हर एक चीज इसके अंदर आपको मिलेगी। और स्मूथनेस इसकी बहुत ही ज्यादा अच्छी है। और इसका कैमरा भी मैं आपको दिखा देता हूँ। कैमरा ऑन करते हैं, कैमरा भी बहुत ज्यादा अच्छा है इसका। ये चेक करें जी, अभी ये है, कैमरे का जूम करते हैं, वो दिखाते हैं आपको। ये चेक करें, बहुत ही जबरदस्त कैमरा है इसका, चेक कर लें। ठीक हो गया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।